फीवर है, हेडेक है, ये सर्दी है, इसी की वजह से हो रहा है। तो फिर हमने बोला कि एक बार वापस जाके आओ। बाद बहुत टाइम बाद मैं बीमार हुआ हूँ। 6-7 साल से तो मुझे याद है कभी भी बोतल नहीं लगाई, आज लगानी पड़ी है। वायरल इन्फेक्शन हुआ है। और ये कौन पूरा बेड में ऊपर सोया है? राम राम सीताराम। तो अभी क्या है, आज ना सभी लोगों को सर्दी है। रामदेव अभी गया है, क्लिनिक गया है, तो वहाँ से दवाई लेके आ रहा है, अभी रास्ते में है। और रामदेव को भी फीवर, सर्दी, जुकाम, खांसी सब कुछ है। मुझे भी है, ओम को थोड़ा थोड़ा है, शिव को अभी तक नहीं है, तो वो अच्छी बात है ना। और अभी शिव को सुलाया है। बाहू यहाँ पे बैठा हुआ है अपनी जगह पे, इसके अंदर बैठ जाता है वो। बाहू अंदर आ जाओ, बाहू, वो भी आ जाएगा। हाँ, अभी यहाँ से देखो, दिख रहा है? तो क्या था, मैंने लास्ट वीक कुछ मेरे कुर्ती जो होती है वो मैंने ऑर्डर किया था, तो मैं भी आपको दिखाती हूँ। ये रामदे के लिए एक टी शर्ट ऑर्डर किया था, तो ये भी अच्छा है। और टाइम ही नहीं मिला, 3-4 दिन से पार्सल आ गए, लेकिन खोलने का टाइम ही नहीं मिला था। तो ये एक है पिंक वाला, और ये ब्रेस्ट फीडिंग फ्रेंडली है, तो मैं इसको यूज कर सकती हूँ एवरीडे के लिए। और अभी रामदे आ रहा है, इंजेक्शन दिया है बापू, कैसा बोला है पता है तुमको? तो दवाई मुझे भी लेनी है, क्योंकि कल भी फीवर था। तो जब ऐसा होता है ना, हेडेक भी होता है साथ साथ में, तो इतना हमारा वो क्या होता है, मूड अच्छा नहीं होता है, वीडियो बनाने की ये ताकत नहीं होती है। एक मिनट, जो मैंने कहा था कि मैं दूध नहीं पीता, लाइक वो मैं दूध तो पीता हूँ, लेकिन बोर्नवीटा हूँ। ओके। बाहू घर के अंदर चले जाओ, जाओ तुम घर के अंदर बैठ जाओ, अच्छे से बैठ जाओ अंदर। रहने दो इसको, रहने दो, बैठने दो। बाहू को जाना होता है दौड़ के पीछे, जैसे कुछ लेके आया है रामदेव स्पेशल बाहू के लिए। हम साथ में आया था, यहाँ पे रामदेव कुछ लेके आया, लेकिन अपने लिए, मेरे लिए नहीं। तुम्हारे लिए भी बोतल है खांसी के लिए। मेरे लिए भी कुछ भी नहीं है। वाओ, ये दे, तुमको दवाई दी, इंजेक्शन दिया ना एक। ये इंजेक्शन मेरे लिए नॉर्मल बात है। अगर तुम्हारा इंजेक्शन होता पूरी दुनिया में पता चलता। ये तो लेती ही नहीं। हाँ, दे दो। शिव को अभी नींद भी आ रही है, और पोटी क्लीन भी करना पड़ेगा। शिव फिर सो जाना, ओके? ये शिव, स्माइल स्माइल, नहीं करनी है स्माइल, नो, ओके। यहाँ पे एडिटिंग चल रहा है, यहाँ पे लेगो का काम चल रहा है, और शिव को अभी सो जाना है। थोड़ा सा टमी टाइम हो रहा है। शिव अभी हे शिव, अभी सो जाना है ना? यस। स्माइल स्माइल। अभी स्माइल किया परफेक्ट टाइम पे। अभी तुमको देखेगा तो करेगा। अभी यहाँ देखो पापा को। बागड़ो थियो बागड़ा थियो। ओके जो हाथी, ब्लैक कलर में लाइन। अभी रामदेव को ना फीवर, थोड़ी देर गांव में गया था चक्कर लगाने के लिए, लेकिन अभी फीवर ज्यादा है ना। फीवर है, हेडेक है, ये सर्दी है, इसी की वजह से हो रहा है। तो फिर हमने बोला कि एक बार वापस जाके आओ। हाँ, तो रामदेव और राम भाई अभी गए हुए, राम भाई और काजल बहन आए हुए थे, फिर रामदेव राम भाई गए हैं बगोदर वापस, क्योंकि रामदेव को फिर से फीवर आ गया था।
और ओम खा रहा है खिचड़ी विथ मक्खन एंड शिव भाई खेल रहा है। ओके हाँ જોઈ એને આઈ મજા આવે હો. એ ઊભું તો બહુ જ મજા આવે. કાજલ માસીનો ફેસ તને નહીં દેખાતો. देखाई तो कहीं નહીં દેખાય કે हाँ, तो अभी आई थिंक 1 घंटे में वापस आ जाएंगे और ओम को जाना है अपने दोस्तों के साथ खेलने के लिए जो पास में पड़ोस में है वहाँ पे। तो खिचड़ी खा के जो लास्ट वीडियो में आए थे। यस चलो अब बंद करो क्योंकि ऐसा है कि एक दिन मुझे एक दिन उसको। हाँ, एक दिन वो आएंगे एक दिन ओम आएगा। बाद बहुत टाइम बाद मैं बीमार हुआ हूँ। 6-7 साल से तो मुझे याद है कभी भी बोतल नहीं लगाई, आज लगानी पड़ी है। वायरल इन्फेक्शन हुआ है, सर्दी है, बहुत ही हैवी सिर दर्द हो रहा है, खांसी है कल से। यहाँ पे बगोदर में हमारे फैमिली डॉक्टर है रामदेव काका, रामदेव भाई मोटवाड़िया, वहाँ पे आया। सुबह आया था कि इंजेक्शन लेके चला गया था, तो 3-4 बजे वापस बहुत बुखार आया और हेडेक है बहुत, तो वापस आना पड़ा। अभी बोतल लगाई है तो 1-2 घंटे यहीं सोना पड़ेगा, होपफुली ठीक हो जाए, वरना कल वापस शायद एडमिट होना पड़े, लेकिन अभी लग रहा है कि ठीक हो जाएगा। तो रामदेव अभी आ गया वापस और अभी तो ठीक है, बोतल चढ़ाई है। हाँ। मतलब डायरेक्ट करने के लिए 4 इंजेक्शन डाले थे, तो वो ऐसे डायरेक्ट नहीं देता, इसलिए बोतल लगाई। और ओम अभी आ रहा है। अभी ठीक है, बेटर है ठीक ना? लग रहा है, क्योंकि बहुत हेवी हेडेक हुआ था और सर्दी है, मेन सर्दी की वजह से, लेकिन वायरल इन्फेक्शन है आजकल सभी जगह, इसलिए मैं कल से तो शिव के पास नहीं जा रहा था। कार्तिक को वैसे पता था, मैंने शिव को देखा, दूर से ही देखा है, क्योंकि एक डर होता है जब छोटा बच्चा घर में होता है। और ओम का तो है कि ओम को सारे वैक्सीन हो गए हैं, उसको कोई भी वायरल इन्फेक्शन लगता नहीं है। अभी वो पड़ोस में खेलने गया था तो वहाँ से आ रहा है, लेकिन शिव का थोड़ा टेंशन रहता है, इसलिए मैं आज तो शायद यहीं सोऊंगा। तो लेकिन मुझे भी है कार्तिक तो को अभी लेकिन सबको है घर में। तुम्हारे वाला उसको नहीं लगता, क्योंकि वो तो ऑलरेडी वो क्या लेके आए हो? गुड, ये अच्छी बात है। खोलो ये यहाँ से ना बहुत मीठे है ये। अंधेरा हो गया जो। मजा आया आज? बापो को फीवर ठीक हो गया? चेक कर दो एक बार। इसको खेलना है। मजा आया या नहीं? यहाँ पे तो आओ, यहाँ पे आओ। तो गीगन गया था, ये हाफ वे तक तो आ गया होगा ना। तो ये बखा इमली बहुत मीठी है, इसको गोरस इमली भी बोलते हैं, हम इसको बखा इमली बोलते हैं। और मम्मी से अभी बात हुई थी, वो अभी है रास्ते में, मतलब कि नेपाल की साइड है, अभी जनकपुर थे आई थिंक। पूरा हेड कवर कर रहा है, अभी जाना है ना गाँव में। अभी बाहु किस लिए भौंक रहा है? क्योंकि ओम पपी के साथ खेल के आया, इसलिए वो भौंक रहा है। और ये देखो, हाँ। एक यहाँ पे नहीं है। नॉर्मल ऐसे ही दूध पीवा था। हाँ। एक पपी ऐसे ऐसे तो फिर तुमको मजा आया खेलने में? क्योंकि एक साइड दूध पीने का थोड़ा सा ऊंचा था। ओके। गीगन को ठंड लग रही है शायद, अभी गांव में गया था, अभी आया है वापस और सी सो गया है। हाँ। हाँ। यहाँ पे सुपर एक्सरसाइज होती है सी की। हाथ पैर, ये हाथी को देख के फुल एक्साइटमेंट में होता है। हाथी ने पकड़े पानी में ले जाओ। जैसे ही कुछ भी ब्लैंकेट रखते हैं ऊपर, सीधा निकाल देता है।